नमस्ते दोस्तों, मैं डॉक्टर रितु मेरे चैनल में आप सभी लोगों का स्वागत करती हूँ। तो दोस्तों, आज हमारा टॉपिक है इनडाइजेशन के बारे में, अपचन या इनडाइजेशन के बारे में। इनडाइजेशन में हमारा आज फर्स्ट टॉपिक है डकार या बेल्चिंग के बारे में। डकार का मेन रीज़न क्या है? मतलब आप बहुत जल्दी-जल्दी या तो खाना खा रहे हैं, एटलीस्ट ऐसा आप क्या कर रहे हैं जिसकी वजह से आपको ये अनकंफर्टेबल फीलिंग हो रही है? आपको उन सब चीज़ों से कैसे बचना चाहिए? कुछ चीज़ें आप डेली रूटीन में ऐसी कर रहे हैं जिनका आपको आइडिया भी नहीं है कि आप वो कर रहे हैं और उनकी वजह से ये सब प्रॉब्लम आपको इनडाइजेशन की, डकार आना, ब्लोटिंग होना और गैस पास होना, इस टाइप की प्रॉब्लम शुरू हो रही है। फिलहाल हमारा आज का टॉपिक है डकार से रिलेटेड। तो डकार में आप रीज़न क्या है स्पेशली डकार का आना और इससे कैसे बच सकते हैं हम? अगर आपको ये प्रॉब्लम हो रही है तो आप इस प्रॉब्लम से कैसे बच सकते हैं, इसके बारे में हम लोग जानते हैं। डकार, इसका मूल कारण या रीज़न है कि आप हवा को अंदर निगल रहे हैं। हवा को अंदर आप किस तरीके से निगल रहे हैं? या तो आप बहुत जल्दी-जल्दी खाना खा रहे हैं, या बहुत जल्दी-जल्दी आप पानी पी रहे हैं, या फिर आप हार्ड कैंडीज़ का प्रयोग कर रहे हैं, या फिर आप बहुत ज़्यादा कोल्ड ड्रिंक्स यूज़ करते हैं डेली लाइफ में। कुछ लोग रहते हैं जो डेली लाइफ में च्युइंगम्स बहुत खाते हैं और जिस वजह से हवा अंदर की तरफ जाती है और डकार आना शुरू हो जाता है। कई बार खाना खाने के बाद डकार आती है। अब डकार से बचा कैसे जा सकता है, इसके प्रिकॉशंस के लिए हमें क्या करना चाहिए? तो डकार से बचने के लिए आप सभी लोगों को बहुत ज़्यादा हार्ड कैंडीज़ नहीं यूज़ करनी है, च्युइंगम्स नहीं खाना है, कार्बोनेटेड चीज़ें आपको नहीं खानी है। जो भी खाना खा रहे हैं आप उसे चबा-चबा कर खाइए, धीमे-धीमे आराम से खाइए। कोल्ड ड्रिंक्स नहीं पीना है आपको। और मेडिकल के लिए आप ट्रीटमेंट में आप स्मिथोकॉन के सिरप ले सकते हैं और आप एंटा एसिड के सिरप ले सकते हैं जो कि गैस को कम करेंगे। दोस्तों, आज का टॉपिक यहीं पे समाप्त करते हैं, एंड करते हैं और वीडियो को देखते रहिए। इनडाइजेशन में सेकंड टॉपिक ब्लोटिंग के बारे में है। ज़रूर देखिए, लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। बाय बाय।